Good morning, students. In structure of atom, in the previous lecture, we have studied about the electronic configuration of atoms, how to write the electronic configuration in the orbital notation form and orbital diagram form. Both the forms or both the methods of electronic configuration we have studied. Then, here, today we are going to study the electronic configuration of chromium and copper, particularly. Chromium and copper have a different type of electronic configuration. Later, the electronic configuration of isoelectronic species. So, first is the electronic configuration of chromium and copper. Here, I am going to discuss first this first point, that is the electronic configuration of chromium and copper. Chromium, atomic number is 24. Means, in chromium atom, there are total 24 electrons. So, how to write its electronic configuration in the orbital notation form? Electronic configuration will be 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d4. Total 24 electrons. Here the electronic configuration is written according to the above principle. Above principle tells us the order of the energy of the various orbitals. So this is the electronic configuration in the orbital notation form. Now here you can see that the d subcell contain 4 electrons. But the capacity of the d subcell is to contain 10 electrons. In the d subcell, if there are 10 electrons, then it is said to be completely filled. Completely filled. And therefore, when the d subcell will contain 5 electrons, then it is said to be the half filled. Any d subcell contain 10 electrons, then it is completely filled. And if contain 5 electrons, then it is said to be the half filled. But here in chromium, if we write this electronic configuration in this manner, which is also known as the expected electronic configuration, this is the expected electronic configuration. In this expected electronic configuration, we can see that the d subcell of chromium neither contain 10 electrons nor 5 electrons. Means it is neither completely filled nor half filled. ये हाफ फिल्ड भी नहीं है और कंप्लीटली फिल्ड भी नहीं है, क्योंकि यहां पे 4 इलेक्ट्रॉन्स है. बट ड्यू टू द इलेक्ट्रॉन रिपल्सन, इलेक्ट्रॉन्स के बीच में आपस में रिपल्सन रहता है, तो यहां पे क्या होगा, ये जो 4s है, 4s में 2 इलेक्ट्रॉन्स है, इनमें आपस में जो रिपल्सन है, उस रिपल्सन के वजह से क्या होना चाहिए, 1 इलेक्ट्रॉन फ्रॉम 4s विल गेट ट्रांसफर टू 3d. 1 इलेक्ट्रॉन फ्रॉम 4s विल गेट ट्रांसफर टू 3d. And therefore, the electronic configuration will change to अब यहां पे क्या हो रहा है, देखिए, जो d subcell है half filled हो गई, d subcell become exactly half filled and the 4s it is also half filled. क्योंकि s की कैपेसिटी तो 2 इलेक्ट्रॉन की होती है, यहां पे 2 के जगह पे 1 इलेक्ट्रॉन हो गया, मतलब ये भी half filled हो गई और ये भी half filled हो गई. और रूल कैसा है, एक रूल ऑफ एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी, एक्स्ट्रा एडिशनल स्टेबिलिटी वाला रूल. यहां पे देखिए, यदि क्रोमियम का कॉन्फिगरेशन इस प्रकार का रहेगा तो क्रोमियम की स्टेबिलिटी कम रहेगी, क्रोमियम एटम लेस स्टेबल रहेगा. यहां पे स्टेबिलिटी का मतलब उसका एग्जिस्टिंग टाइम को स्टेबिलिटी बोलते हैं. तो यहां पर इसकी स्टेबिलिटी कम रहेगी. और यदि ये जो d सबसेल और s सबसेल यदि हाफ फिल्ड हो जाती है, कंप्लीटली फिल्ड हो जाती है, तो ज्यादा स्टेबल हो जाता है. रूल ऑफ एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी ये बोल रहा, रूल ऑफ एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी सेज दैट एनी एटम और एनी आयन इफ कंटेन ऑल द हाफ फिल्ड और कंप्लीटली फिल्ड सबसेल्स, देन दैट एटम और दैट आयन बिकम एक्स्ट्रा स्टेबल. तो यहां पर क्या हो जाएगा, 4s में से एक इलेक्ट्रॉन यदि 3d में चले गया तो 4s में एक इलेक्ट्रॉन बचेगा और 3d में 5 हो जाएंगे, और इसके कारण ये भी हाफ फिल्ड हो जाएगी और ये भी हाफ फिल्ड हो जाएगी. अब ये दोनों सबसे यदि हाफ फिल्ड हो गई
तो क्या हो जाना चाहिए, क्रोमियम एटम विल बिकम मोर स्टेबल। क्रोमियम एटम क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा स्टेबल बन जाएगा, इट विल बिकम एक्स्ट्रा स्टेबल, एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी अचीव करेगा ये, और इसी के कारण इसका जो ऑब्जर्व कॉन्फिगरेशन है, ऑब्जर्व इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, या तो इसको एक्चुअल भी बोल सकते हैं, एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन जो रहेगा क्रोमियम का वो इस प्रकार का रहेगा, 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 3d5। दिस इज द एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन और ऑब्जर्व इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ क्रोमियम। दिस इज द एक्सपेक्टेड कॉन्फिगरेशन, बट एक्सपेक्टेड कॉन्फिगरेशन इज नॉट द एक्चुअल कॉन्फिगरेशन फॉर क्रोमियम, बिकॉज इन द एक्सपेक्टेड कॉन्फिगरेशन इट हैज लेस स्टेबिलिटी, क्रोमियम एटम हैज लेस स्टेबिलिटी, दिस सबसेरीज neither half filled nor completely filled, and therefore here the absorbed configuration or the actual configuration which is written in this way, it explains the extra stability, chromium atom become extra stable, and therefore this is the actual configuration or absorbed configuration of chromium. Here this configuration is written in the condensed form. How to write it in the condensed form? Its nearest noble gas, what will be the nearest noble gas? Argon, atomic number 18. So here when we write argon in square bracket means we have already added 18 electrons. So just we have to write here the remaining portion of the electronic configuration, that is 4s1 3d5. This is the electronic configuration of chromium in the condensed form of electronic configuration of chromium. So here expected configuration for chromium is not the absorbed configuration, because in the expected configuration of chromium the d subshell is neither half filled nor completely filled, and therefore here the chromium atom is less stable, iski stability yahan pe kam rahegi. Is prakar ka configuration yadi chromium ka hai to iski stability kam rahegi. To fir kya hona chahiye ki chromium atom stability achieve karne ke liye, stability prapt karne ke liye kya hoga, wahan pe ek electron 4s mein se nikal ke 3D में चले जाएगा, और उसके वजह से 4s वाली भी सबसे हाफ फील्ड हो गई और 3D वाली भी सबसे हाफ फील्ड हो गई, और ये सबसे हाफ फील्ड होने की वजह से क्रोमियम की एनर्जी कम हो गई, और एनर्जी कम होने से स्टेबिलिटी ज्यादा हो जाती। कभी भी देखिए एनर्जी और स्टेबिलिटी के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है, जिसकी एनर्जी ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी कम, जिसकी एनर्जी कम उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा। तो क्रोमियम का इस तरह का यदि कॉन्फिगरेशन रहेगा तो उसकी एनर्जी ज्यादा रहेगी और स्टेबिलिटी कम रहेगी, और यदि इस तरह का कॉन्फिगरेशन है तो फिर उसकी एनर्जी कम हो जाएगी और स्टेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी, और स्टेबिलिटी अचीव करने के लिए यहाँ पे इस तरह का चेंज होगा, 4s में से एक इलेक्ट्रॉन निकल के 3D में पहुंच जाएगा, जिसके कारण ये हाफ फिल्ड हो जाएगी और स्टेबल बनेगा आइटम। तो ये इसका एक्चुअल कॉन्फिगरेशन है क्रोमियम का। उसी तरह से कॉपर का कॉन्फिगरेशन देखिए, एटॉमिक नंबर ऑफ कॉपर, एटॉमिक नंबर 29 है कॉपर का, एटॉमिक नंबर 29, कॉपर एटम है टोटल 29 इलेक्ट्रॉन्स। तो फिर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ कॉपर 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 एंड 3d9। ये वाला कॉन्फ़िगरेशन एक्सपेक्टेड है, एक्सपेक्टेड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, एक्चुअल नहीं है। अब एक्सपेक्टेड कॉन्फ़िगरेशन में क्या देख रहे हैं हम, कि जो 3D सबसेल है ये 3D सबसेल ना तो हाफ फील्ड है ना ही कंप्लीटली फील्ड है। पहले ही बताया मैंने, कंप्लीटली फील्ड होने के लिए डी सबसेल को 10 इलेक्ट्रॉन की जरूरत है और हाफ फील्ड होने के लिए 5 इलेक्ट्रॉन की। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की संख्या 9 है, मतलब ये ना तो हाफ फील्ड है ना ही कंप्लीटली फील्ड है, और इस तरह का यदि कॉन्फ़िगरेशन है तो ये कॉपर का जो एटम है ये लेस स्टेबल रहेगा, इसकी स्टेबिलिटी कम रहेगी, और इसीलिए कॉपर एटम क्या करेगा, फिर स्टेबल होने का प्रयास करेगा, और स्टेबल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे 4s में से निकल के 3D में पहुंच जाएगा, और इसके कारण यहाँ पे इसका कॉन्फ़िगरेशन जो है चेंज होके इस तरह का बन जाएगा, यहाँ पे 4s1 3d10 हो गया। और ये जो कॉन्फ़िगरेशन है क्रोमियम का, इस कॉन्फ़िगरेशन को बोला जाता है ऑब्जर्व कॉन्फ़िगरेशन और एक्चुअल कॉन्फ़िगरेशन, एक्चुअल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये हो गया क्रोमियम के लिए एक्चुअल कॉन्फ़िगरेशन। तो यहाँ पे ये वाला कॉन्फ़िगरेशन ज्यादा स्टेबल क्यों, ये वाला स्टेबल क्यों नहीं, और ये वाला कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल क्यों, क्योंकि यहाँ पे इस कॉन्फ़िगरेशन में क्या हो गया कि 4s जो है वो हाफ फील्ड है और 3d जो है वो कंप्लीटली फील्ड है। 4s हाफ फील्ड, 3d कंप्लीटली फील्ड। रूल ऑफ स्टेबिलिटी क्या बोलता है कि किसी भी एटम के पास में स्टेबल होने के लिए जरूरी क्या है,
कि जो सबसेल है वो सबसेल एक तो हाफ फिल चाहिए या तो कंप्लीटली फिल चाहिए, तब वो स्टेबल रहेगा। तो यहां पे ये हाफ फिल्ड हो गई है, कंप्लीटली फिल्ड हो गई और इसके कारण ये कॉपर एटम स्टेबल बन गया। तो ये कॉपर का ऑब्जर्व कॉन्फिगरेशन, एक्चुअल कॉन्फिगरेशन। इसको कंडेंस फॉर्म में कैसे लिखा जाएगा? नियरेस्ट नोबल गैस फिर से आर्गन है, 18 इलेक्ट्रॉन वाला आर्गन हो गया, यहां तक हो गया ये। अगला जो पोर्शन है वो लिख लो 4s1 3d10। दिस इज द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ कॉपर इन द कंडेंस फॉर्म, कंडेंस्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन दोनों एलिमेंट है यहां पर बताया गया। इसके बाद में फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। अब नाम के ऊपर से समझ में आता है आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज का मतलब, आइसो मतलब सेम, इलेक्ट्रॉनिक मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। जीन स्पीसीज के पास में, जीन एटम्स या आयंस के पास में सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल है, ऐसे स्पीसीज को, मतलब ऐसे एटम्स या आयंस को बोला जाता है आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। जैसे देखिए आर्गन है, इसका एटॉमिक नंबर 18, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स की संख्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, हियर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर 18 एटॉमिक नंबर के बराबर। पोटेशियम एटॉमिक नंबर 19, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 19। कैल्सियम एटॉमिक नंबर 20, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 20। तो ये डिफरेंट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स वाले स्पीसीज है, लेकिन पोटेशियम में से एक इलेक्ट्रॉन ही निकल गया। पोटेशियम व्हेन गेट कन्वर्टेड टू के पॉजिटिव बाय द लॉस ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, के पॉजिटिव, के पॉजिटिव के लिए क्या हो जाएगा? अभी देखिए के पॉजिटिव आयन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर 18, एक इलेक्ट्रॉन लॉस किया उसने पोटेशियम ने, तब उसका के पॉजिटिव बना। उसी तरह से कैल्शियम 2 पॉजिटिव, कैल्शियम के पास में 20 इलेक्ट्रॉन है, कैल्शियम 2 पॉजिटिव के पास में 2 इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहे हैं यहां पे, और इसलिए यहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 18। तो यहां पे अभी देखिए इनके पास में तो डिफरेंट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, लेकिन आर्गन के पॉजिटिव और कैल्शियम पॉजिटिव, ये जो तीनों है इनके पास में इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये क्या हो गए? तीनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। देखिए यहां पे आर्गन पोटेशियम पॉजिटिव, कैल्शियम 2 पॉजिटिव आर आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। ये है दोनों तीनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। उसी प्रकार से देखिए नियॉन सोडियम पॉजिटिव एंड मैग्नीशियम 2 पॉजिटिव, ये भी क्या है? दिस इज आल्सो ए ग्रुप ऑफ आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, ये भी आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है। ये तीनों के पास में इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी 18, यहां पर इलेक्ट्रॉन की संख्या 10, तो तीनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहलाएंगे, ये भी तीनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहलाएंगे। अब ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन है वो इक्वल रहना चाहिए, एक जैसा रहना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए, क्योंकि इनके पास में इलेक्ट्रॉन की संख्या इक्वल है। ऑल दिस थ्री हैव द इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड देयरफॉर देयर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन मस्ट बी इक्वल आर सेम। सिमिलरली हियर दिस थ्री हैव द सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड देयरफॉर देयर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन मस्ट बी सेम। तो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन होना कैसा चाहिए? देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ दिस थ्री, ये तीनों का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन 18 इलेक्ट्रॉन वाले है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन कैसे होगा? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6, 18 इलेक्ट्रॉन हो गए, 2 4 6 10 10 हो गए 12 18 इलेक्ट्रॉन। तो ये तीनों का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इस प्रकार का होगा, और ये तीनों का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन देखिए कैसा, 10 इलेक्ट्रॉन है तो 1s2 2s2 2p6 हो गए 10, 2 2 4 और 2 4 और 6 10। तो तीनों का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन सिमिलर है, तीनों का भी सिमिलर है, मतलब आइसो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगर जो स्पीसीज होते हैं, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज जो होते हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन आइडेंटिकल होता है, सिमिलर होता है। अब यहां पे देख लीजिए आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, आर्गन का 1s2 2s2 2p6 3s2
3P6. पोटेशियम एटम का 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 और कैल्शियम 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2। ये तीनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक है क्या? नहीं है। इनके पास में इलेक्ट्रॉनिक की संख्या डिफरेंट है, 18 19 20। तो यहां पे 18 हो गया, यहां पे 19 हो गया, यहां पे 20 हो गए। अब ये यदि के पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है तो इलेक्ट्रॉन कितने बचेंगे? 18। 19 - 1 = 18। और इसका कॉन्फिगरेशन कैसा हो जाएगा? ये एक इलेक्ट्रॉन कम कर दो, सो व्हाट विल बी इट्स कॉन्फिगरेशन? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6। उसी प्रकार से ये वाला कैल्सियम, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हो जाएगा तो कैल्सियम 2 पॉजिटिव आयन बन जाएगा, इलेक्ट्रॉन कितने बचेंगे? 18। 20 - 2 = 18। तो कॉन्फिगरेशन कैसा होना चाहिए? ये दो इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद में, दो इलेक्ट्रॉन तो लॉस हो गया, कितना? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6। तो यहां पे देखिए आर्गन 18, के पॉजिटिव 18, कैल्सियम 2 पॉजिटिव 18। ये तीनों क्या है? आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, और आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन एग्जैक्टली सेम होता है क्योंकि उनके पास इलेक्ट्रॉन की संख्या इक्वल है। तो इस तरह से यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन लिखना है। बाकी के जो एलिमेंट्स है, एलिमेंट्स फ्रॉम एटॉमिक नंबर 1 to atomic number 30, इन सभी एलिमेंट्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन बनाना है। ऑर्बिटल नोटेशन फॉर्मेट, डिटेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, एज वेल एज द कंडेंस्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन। थैंक यू।